हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक माय चैनल रेशमा राणा। और आज का ब्लॉग करती हूँ मैं शुरू, क्योंकि अभी हम उठे ही हैं। सुबह के 6 बज रहे हैं और हम सो के उठे हैं क्योंकि अरब को खांसी हो रही है। कल अरब दवाई लेके आ गया था, अरब को कल दवाई दिलवाई थी और चलो अरब को दवाई देते हैं। और बने रहिए हमारे साथ वीडियो में, वीडियो हमारी एंड तक देखना और अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट्स भी किया करो। और ये देखो अरब लेटा है, खांसी हो रही है इसे। आपसे बात कर रहा है, ये आप भी बात कर सकते हो मेरे अरब से, क्योंकि अरब बात करना चाहता है। ये हर एक से कि बोलता है कि बात करो मुझसे, बस और कुछ नहीं है। अरब बात करना चाहता है। और अभी हम लेटे हैं, मुझे सारा रात ऊपर 2 दिन हो गया। अरब बहुत परेशान कर रहा है क्योंकि नींद मेरी पूरी नहीं हो पा रही है। मुझे देखो अभी लेटे ही हैं, सो के उठे थे और नींद बहुत ज़्यादा आ रही है। अरब को नहीं आ रही पर मुझे आ रही है। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। फाइनली अभी अरब खेल रहे हैं और मैं जा रही हूँ उसे दवाई देने के लिए। दवाई पिलाऊंगी क्योंकि ये खेल रहा है। देखो उसने सूसू कर दिया। मैंने इसका डायपर बदल रही थी, इसने सूसू कर दी तो मैंने सीधा लिटा रखा है। देखो अभी लेटा है, कल से हुई है, फिर कल ये दवाई लेके आया था। अब अभी भी दूँगी, 2-2 घंटे के बाद देनी होती है ना वो। को पिलाने जा रही हूँ दवाई। ये अरब की खांसी की दवाई है मेरी, जिससे मैं उंगली मार रही हूँ। और ये जो फोल में है ये इसकी है जुखाम की दवाई, और इसे पिलाने जा रही हूँ क्योंकि ये 4 घंटे के बाद 8-8 बूंद देनी है इसमें से। और जो शहद मंगाया था उसमें एक बादाम घिस के डाल के देना है। और आपको आपके बच्चों को भी कभी खांसी हो ना तो आप ज़रूर बादाम देना, क्योंकि मुझे भी किसी ने बताया, ये डॉक्टर ने बताया कि खांसी की दवाई पिलाते रहो और साथ में बादाम शहद में घिस के बादाम एक और शहद में मिला के पिला दो। अभी वो भी पिलाऊंगी मैं। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में और दुआ करना मेरा अरब सही हो जाए, जल्दी से खांसी सही हो जाए। अभी देखियो अरब दवाई पीते हुए कैसा पड़ रहा है। देखो अरब की शिकल कैसा पड़ रही है क्योंकि हल्की सी कड़ी मुआट तो होगी। खांसी की दवाई है लाल, ये देखो ये लाल दवाई है ना। ले बेटा सही हो जाएगा पुत्र। शाबाश मेरा आलू, मेरा अच्छा आलू है। आरव देखो कैसा कर रहा है, मुंह बना रहा है दवाई पीता, क्योंकि दवाई तो पीनी पड़ेगी, खांसी हो रही है इसे। ऐसे ही पीते हैं तो दवाई, खेल खेल के, कूद कूद के। आरव तो अच्छा है, आरव अच्छा है, अपनी मम्मा को कूद है, शेर है। पड़ती है इसके अंदर, ऐसा है क्योंकि घोली थी ना तो उसे मिलानी पड़ती है बहुत सारी, तब जाकर देनी पड़ती है। जुखाम की अरब की, जुखाम और खांसी की दोनों ही है। ये भी वो लाल वाली है, ये मीठी है, इसे अरब अच्छे से पी लेगा। मीठी है ना अरब, ये तो मीठी है। ले मिठो है, नम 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 नम। ले मीठी है, मीठी। मजा आ रहा है, ये मीठी दवाई यार को मजा आ रहा है।